दोस्त प्रवेश कनौजिया वेलकम करता हूँ आपके चैनल अहमदाबाद बर्ड्स लवर में। दोस्तों उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और आप सबके बर्ड्स भी फिटफाट होंगे। दोस्तों हम नरेश भाई के पास आ चुके हैं और नरेश भाई इस बार अपने पास बजरी लेके आए, बहुत ही अच्छी और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में। दोस्तों कुछ एडल्ट पेल्ट है सभी, देखिए दोस्तों यहाँ पे, और कुछ बॉन्डिंग भी करती हुई बहुत ही शानदार पेयर है दोस्तों। यहाँ से आप ले जाके आपके घर पर ब्रीडिंग करा सकते हो दोस्तों। इसका प्राइस सिर्फ नरेश भाई ने 350 रुपये रखे हुए दोस्तों। बहुत ही अच्छी बेहतरीन क्वालिटी में है दोस्तों ये पेयर। दोस्तों नरेश भाई के पास फिंच भी है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में दोस्तों। और इसका प्राइस जो नरेश भाई ने रखा हुआ है वो 350 रुपया रखा हुआ है दोस्तों। बहुत ही बेहतरीन है, देखिए दोस्तों, बहुत ही शानदार क्वालिटी की है जिब्रा फिंच में दोस्तों। और कंफर्म आपको मेल फीमेल हो जाएगा और फुल्ली एक्टिव है दोस्तों। दोस्तों इस बार नरेश भाई जो है वो कैल्शियम ब्लॉक भी बेचने के लिए लाए। नरेश भाई का ये कैल्शियम ब्लॉक का जो प्राइस है 50 रुपया रखा हुआ है दोस्तों। और दोस्तों नरेश भाई का कॉन्टैक्ट नंबर इस कार्ड पे लिखा हुआ है, देख लीजिए दोस्तों, 9998147407। दोस्तों जैसे नरेश भाई से हम आगे थोड़ा बढ़ते हैं तो यहाँ पे एक मासी उनका लॉफ्ट लगा थे और उनके पास बहुत ही अच्छी बजरी है दोस्तों। और मासी ने ये 350 रुपये की प्राइस में रखी हुई है बजरी दोस्तों। देखिए बहुत ही बेहतरीन बजरी है दोस्तों ये सारी की सारी। और दोस्तों ये मासी के पास कुछ अच्छी क्वालिटी में है, उसका प्राइस जो है वो 400 रुपया रखा हुआ है मासी ने। देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छी क्वालिटी में। दोस्तों संडे मार्केट में अज्जू भाई आए हुए और अज्जू भाई ने दोस्तों संडे मार्केट में अज्जू भाई आए और अज्जू भाई ये कॉकटेल का जो प्राइस है उन्होंने 3500 रुपये रखा हुआ है दोस्तों। तो अज्जू भाई का नंबर जान लेते हैं। अज्जू भाई तुम्हारा नंबर को 9054283874। दोस्तों अपने शाहरुख भाई के पास आ चुके हैं और शाहरुख भाई है वो ग्रीन फिशर की पेयर लेकर आए, कंफर्म ब्रीडिंग पेयर। दोस्तों आप पेयर देखिए काफ़ी एक्टिव और गुड क्वालिटी की है, बहुत ही अच्छी है दोस्तों। ये पेयर का प्राइस जो शाहरुख भाई ने 2800 रुपया रखा हुआ है। अब शाहरुख भाई का कॉन्टैक्ट नंबर जान लेते हैं। शाहरुख भाई अपना कॉन्टैक्ट नंबर बताइए। 7069343887। दोस्तों शाहरुख भाई से आप कांटेक्ट कर सकते हो इस बर्ड्स के लिए। ज़्यादातर आप कांटेक्ट करके जल्दी ले सकते हो दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे बीच जाती है पेयर, होगी तो आपको मिल जाएगी दोस्तों। आप शाहरुख भाई से कांटेक्ट करके जान लेते हैं। दोस्तों अपने संडे मार्केट में आरिफ भाई के पास आ गए और आरिफ भाई फिशर के पट्टे लेकर आए, बहुत ही अच्छे शानदार है दोस्तों। और आरिफ भाई ने इनका जो प्राइस रखा है वो दोस्तों 2500 रुपया रखा हुआ है, देख लीजिए दोस्तों, बहुत अच्छी क्वालिटी है। अब आरिफ भाई का कांटेक्ट नंबर और आरिफ भाई से कांटेक्ट नंबर ले लेते हैं। आरिफ भाई अपना कांटेक्ट नंबर बताइए। 9904898387। ओके थैंक यू आरिफ भाई। दोस्तों अपने शोएब भाई के पास आए और शोएब भाई रेडवुड ऑफलाइन के पट्टे लेकर आए दोस्तों। और इसका जो प्राइस रखा है शोएब भाई ने 2800 रुपये पेयर रखी हुई है दोस्तों। और इनके पास बहुत ही अच्छी क्वालिटी में स्पेंगल में बजरी है दोस्तों। वो बजरी का प्राइस इन्होंने 600 रुपये पेयर रखा हुआ है दोस्तों। और शोएब भाई का अपने कॉन्टैक्ट नंबर जान लेते हैं। शोएब भाई अपना कॉन्टैक्ट नंबर बताइए। 8511 फिर 968994। शोएब भाई को कांटेक्ट कर सकते हो दोस्तों आप ये चीज़ लेने के लिए। भाई के पास आ चुके हैं और सिकंदर भाई इस बार संडे मार्केट में बजरी लेके आए हैं दोस्तों। और ये बजरी का प्राइस इन्होंने जो रखा है वो 500 रुपये रखा हुआ है दोस्तों। बहुत ही अच्छी क्वालिटी में बजरी है दोस्तों, देख लीजिए। और ये दो बजरी जो ऊपर रखी हुई है इन्होंने, ये 400 रुपये की पेयर है दोस्तों। तो सिकंदर भाई के पास ग्रीन फिशर के जोड़े भी है, इसका प्राइस इन्होंने 2500 रुपया रखा हुआ है। सिकंदर भाई का कॉन्टैक्ट नंबर जान लेते हैं। 9662147160। अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और आपके सब्सक्राइब का और सपोर्ट करने का बहुत ज़रूरत है दोस्तों।